कमियां
مستقبل کے لیے کہیں اس سے زیادہ خطرناک ہے. اگر ہم نے ابتدائی تعلیم میں اس چیز پر غور نہیں کیا تو یقین جانیے کہ مستقبل پر اچھا نہیں ہوتا. اس لیے کہ ہمارے نوجوان قوم کا مستقبل جب امام صادق علیہ السلام جو اس کو بھیجا کہ جاؤ فلاں مقام پر جاؤ اور جانے کے بعد ہماری امامت اور ہمارے دین کی ترغیب اور تشویق کرو اور معارف اہل بیت کو پیسے جماؤ. تو ایک مرتبہ ابو جعفر احمد جو ہے وہ اس بستی میں گئے, جانے کے بعد لوگوں کی ترغیب کی, سب کچھ کیا اور پھر اس کے بعد واپس آئے. اور واپس جب آئے تو ایک مرتبہ امام نے پوچھا کہ تم نے کیسا آیا ہمارے چاہنے والوں کو اور لوگوں کی تشویش کیسے, لوگ ہماری طرف کیسے مائل ہو رہے تھے, لوگوں کے سننے کا طریقہ کیا تھا, لوگوں کے بیان کرنے کا طریقہ کیا تھا اور لوگ جو ہے وہ کس طریقے سے تم سے درخت حاصل کر رہے تھے. تو ایک مرتبہ ابو جعفر اول نے پوری کو بات بتائی کہ مولا میں اس طریقے سے گیا اور میں نے جو ہے وہ تبلیغ کی وسائل کی ان کو بتائے, لیکن رسپانس بہت کم آیا. جیسے کہ ہونا چاہتے تھا کہ میں اہلیت کے فضائل بیان کر رہا تھا, اہلیت کے وسائل بیان کر رہا تھا, اس حساب سے لوگوں نے تشکیل نہیں پائی. تو امام نے فرمایا اے ابو جعفر یادر, اب اگر کسی بستی میں جانا تو زیادہ توجہ تمہاری نوجوانوں پر ہے, زیادہ توجہ تمہاری نوجوانوں پر ہے. کیوں کہا؟ اس لیے کہ نوجوان ہر اعتبار سے کسی شے کی طرف تیزی سے بڑھ جاتے ہیں. اگر میں معذرت چاہوں گا ہمارا جس کی دیر کے بات کرنا ہو, اگر کوئی اچھی یا کسی طریقے کی کوئی تہذیب یا تحریک چلتی ہے تو ظاہر ہے کہ نوجوان آگے آ کے ہوا کرتے ہیں. اگر بزرگ سے اس بارے میں رائے لی جائے تو بزرگ اپنے تجربے کی روشنی میں سوچتا ہے, سمجھتا ہے, فیصلہ کرتا ہے, لیکن نوجوان کے اندر جذبہ ہوتا ہے گمانے کا. نوجوان سوچتا سمجھتا نہیں ہے, وہ سوچتا ہے کہ یہ چیز اچھی ہے تو بس ہونی چاہیے, ہے نا, یہ کیفیت ہے نوجوان. اور یہ کیفیت کوئی بات فرمایا الحداث ان کی کیفیت ایسی ہے کہ ان کو ایک خالی ورق کی حیثیت رکھتی ہے. ان کے اوپر جیسی تحریر لکھی جائے گی ویسا ہی وہ عمل کرے گی. اور اسی وجہ سے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربیت اولاد کے لیے اور کیجیے گا جو افراد یہاں نہیں وہ نہیں محدود افراد اللہ کے لیے آواز آ رہی ہے اور خصوصی طور پر نوجوان جو ہماری قوم کے مستقبل ہیں جن کے کاموں پر جو ہے وہ معاشرہ آگے بڑھ رہا ہے. عزیز آنے کے لئے ظاہر ہے کہ نوجوانوں کو بار بار ترجیح اس لیے دی جاتی ہے, نوجوانوں کو بار بار اس لیے کہا جاتا ہے کہ ان سے امیدیں واپس کا ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان کو اس لیے سرزنش کیا جا رہا ہے یا ان کو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ میاں سماج میں یہ بڑا فساد کر رہے ہیں, ایسا نہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ نوجوانوں میں جذبہ پیدا ہوتا ہے اور وہ کام جو ایک بزرگ کرتا ہے اس سے بہتر طریقے سے نوجوان کر سکتا ہے اگر کرنا چاہے تو. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اندر توانائی ہے, اس کے اندر طاقت ہے, اس کے اندر سلیقہ ہے, وہ آج کا زمانے کو بھی سمجھ رہا ہے. مولا نے کیوں فرمایا کہ لوگوں کی تربیت جو ہے وہ اپنے زمانے کے اعتبار سے نہ کرو بلکہ ان کے زمانے کے اعتبار سے کرو. یعنی کیا مطلب؟ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے زمانے کے اعتبار سے آپ اگر تربیت کریں گے کیونکہ ان کی ترقی کر رہا ہے, ٹیکنالوجی بڑھ رہی ہے, تو ظاہر ہے جیسی زمانہ چل رہا ہے اور زمانے کے اعتبار سے آپ ان کی تربیت کریں گے. بھائی پہلے تربیت کا انداز تو ہوتا تھا کہ بزرگ مارتے تھے ڈانٹتے تھے تو انسان مان جاتا تھا کہ بھائی, اور کیفیت یہ ہوتی تھی کہ آپ ان کو گھر میں رکھیے یا ہم گھر سے باہر نہیں جانے دیں گے. تو گھر سے باہر اگر جب تک بچہ گھر میں ہے, نوجوان گھر میں ہے, تو
तो एक हुजूर मुतमईन रहता था कि भाई घर में है तो कोई परेशानी नहीं है, कोई सबक नहीं है इसके पास होने का या गलत रास्ता इख्तियार करने का। लेकिन आज वो कैफियत नहीं है, आज ऐसे मुमकिन है इसलिए कि मोबाइल में पूरी दुनिया मौजूद है। इंसान हो सकता है कि अपने रिश्ता से ना उठे और वो मरकज पेशाब नहीं बन जाए, तो आज जरूरत इस बात की है कि वहां पर जबरदस्ती का मामला नहीं है, वहां फिक्र को बदलने की बात है, वहां थिंकिंग को चेंज करने की बात है। देखिए अगर आप और उसका असर ये होगा, उसका असर जो होगा आप अगर मेरे ऊपर सख्ती करेंगे कि मैं मौलाना फैजान आपको ये लिबास नहीं मांग पाए 24 घंटे यहां पहनना है, तो जाहिर है कि हो सकता है कोई उस पर जबरदस्ती करे, बस्ती के अफराद आए जबरदस्ती हो जबरदस्ती करे कि अगर आपने आमा उतारा तो हम सरदर्श करेंगे और हज से आगे भी पढ़ सकते हैं, आपकी कोहिम भी कर सकते हैं, तो जाहिर है कि खौफ में ये लिबास तो मैं लूंगा, लेकिन जैसे ही बस्ती से बाहर जाऊंगा वैसे ही लिबास को उतार लो। लेकिन अगर आप मुझे ये कहने पर मुतमईन आपने कर दिया कि ये लिबास बहुत अच्छा है, लिबास बहुत नायाब है और मैं इस बात पर मुतमईन हो गया कि यकीनन ये लिबास बहुत अच्छा है, तो फिर अब आपको सरदर्शी करने की जरूरत नहीं है और मैं यहां से चला नहीं जाऊं क्योंकि मेरी मेंटेलिटी चेंज हो चुकी है, मेरी फिक्र बदल चुकी है, तो अब आपको कहने की जरूरत नहीं है बल्कि मैं उसको खुद शेयर कर दूंगा। तो अधिकारी गिरामी आज का जो माशरा है वो ऐसा नहीं है कि आप जबरदस्ती कीजिए, किसी को मारिए, किसी को डांटिए, किसी को नहीं, एक अखलाक से इस चीज को समझाएंगे। और ये बात मैं इसलिए नहीं पेश कर रहा हूं कि कल की बात जो सामने पर लड़ा आया है, मैं इसलिए बयान नहीं कर रहा, ये बात है कि जो बयान कर रहा हूं सारे मसाइल के मद्देनजर रखते हुए, वरना कभी कभी लोगों के जहन में ये आती है मियां आज जो बात बोलते तो मौलाना ने खुशी मर्जी सुस्ती कर रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं है, इससे उसका कोई लेना देना नहीं है, उससे आ जाता है लड़ाइयां सब जगह हो जाती है, परेशानियां सब जगह हो जाती है, मुश्किल जब है कि जब ये मुश्किल बाकी रहे, अगर मुश्किल आ गई है और उसको खत्म कर दिया जाए तो फिर बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ये मुश्किल मुस्तकिल रहे कंटिन्यूस रहे तो फिर बहुत समय मुस्तक है। देखिए गुस्सा कुरान ने यह नहीं कहा, फितरत में अल्लाह ने इंसान की गुस्से को रखा है, गुस्सा इंसान की फितरत है, जैसे खाना फितरत है, जैसे पीना फितरत है, जैसे सोना फितरत है, ऐसी गुस्सा भी फितरत है। ऐसा नहीं है कि गुस्सा फितरत नहीं है, अगर गुस्सा ना हो तो इंसान बेगैरत होकर रह जाए, तो उसकी फितरत में गुस्से को रखा, इसीलिए कुरान ने यह नहीं कहा कि आप गुस्से को खत्म करें, बल्कि कहा गया वल काजमीन लैस जो गुस्से के पीने वाले हैं, खत्म करना और है उस पर कंट्रोल करना और है, इसलिए कि खत्म करने का मतलब यह है आपने बिल्कुल खत्म कर दिया, तो जहां बिल्कुल खत्म कर दिया तो जो मकाम जलाल का है, जो मकाम गुस्से का है, अगर आप वहां भी गुस्सा नहीं करेंगे तो आप बेगैरत कहलाएंगे, इसीलिए अल्लाह ने इंसान की फितरत में गुस्से को रखा और उससे यह मुतालबा नहीं किया कि तुम खत्म करो, और वो खत्म कर भी नहीं सकता। अगर अल्लाह ये मुतालबा करे इंसान से कि आप खाना खत्म कर दीजिए तो जिंदगी को खत्म हो सकती है, लेकिन खाना खत्म नहीं होगा। अगर इंसान से ये मुतालबा किया जाए कि पानी को खत्म कर दीजिए पीना, तो जाहिर है जिंदगी खत्म हो सकती है, लेकिन क्योंकि उसकी फितरत है पानी पीना, वो खत्म नहीं हो सकता। इसी तरीके से गुस्सा भी इंसान की फितरत है, लेकिन सवाल यह है कि जहां इंसान की खाना फितरत है, पीना फितरत है, लेकिन इस्लाम ने क्या कहा कि जब तुम खाओ तो ये सोच कर खाओ, तब जो कहिएगा कि ये हलाल है या हराम है, ये अपना है या गैर का है, इसी तरह जब पियो तो ये सोच कर पियो ये अपना है या गैर का है, ये नजीस है या पाक है, तो इसका मतलब ये है कि परवरदिगार आलम फितरत को खत्म नहीं करना चाहता, लेकिन फितरत को तहजीब के दायरे में रखकर उसकी तरबियत करना चाहता है। कवानीन तरबियत का गुलाम पहनाकर, तरबियत का लिबास फितरत पर उड़ाकर परवरदिगार चाहता यह है कि इसको सही डायरेक्शन में ले जाएगी, इसलिए कि जिस तरीके से हथियार होता है कि उसको आप चुनी
भी है आप उसका सही इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं करते। इसकी तरह फितरत है, चाहे वो उसे गलत डायरेक्शन में ले जाए, चाहे वो उसे सही डायरेक्शन में ले जाए। तो इस्लाम ये नहीं कहता कि आप गुस्सा न कीजिए, इस्लाम ये कहता है कि गुस्से को पीजिए, उस वहां पर पीजिए कि वहां पीने का बताओ हो, लेकिन वहां गुस्सा कीजिए कि कहां गुस्से करने का बताओ। तो लिहाजा ये हमारी जिम्मेदारी है कि सारे मामले ऐसे हैं। वल काज़िमीन अल्लाह, जो गुस्से के पीने वाले होते हैं, वल रहमान बिनास, जो लोगों को माफ करने वाले होते हैं, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। तो लिहाजा माफ कर देना, मुझे बताइए अगर कितनी बड़ी गलती जनाबे हुसैन ने, कितनी बड़ी गलती की भाई, लिजामे फरसे हुसैन का काट डाल देना, ये क्या मामूली गलती। और अरब में ये सबसे बड़ी, जहां बहादुरी कही जाती थी कि किसी के लिजामे फरस पे हाथ डाल देता है, वहां ये तौहीद भी मानी जाती थी उस इंसान की कि जिसके लिजामे फरस पे हाथ डाला जाए। इसीलिए इमाम को जलाल आया और एक दरवाजा सकारा उनको कहा हो, अहूर तेरी मां तेरे मातम में बैठे। तो जो हो इतनी बड़ी गुस्ताखी किसने की है, लेकिन जब जमीन पर निजामत का पसीना आया और अपनी गलती को महसूस किया और दरबारे इमामत में आया, तो इमाम ने आवाज दी, हमने तुम्हें माफ किया, हमारे रब ने तुम्हें माफ कर दिया। तो जाहिर है हमारा किरदार भी ऐसा होना चाहिए कि अगर गलती हो जाए तो हमें एक दूसरे को माफ करने की सलाहियत रखे, वरना फिर हम सीरत हुसैन पर चलने वाले कहां रहे। सीरत हुसैन पर चलने का मतलब ये भी तो है ना कि जो हुसैन इमाम हुसैन ने ये नहीं कहा कि मुझ जैसा, क्या कहा, ये नहीं कहा कि यज़दी की गायत हुसैन नहीं कहेगा, बल्कि क्या कहा, मिसली ला युवायो मिसला, मुझ जैसा उस जैसे की गायत नहीं करेगा। यानी मतलब क्या है, यानी मेरे सिफात रखने वाले इंसान यज़दी जैसे सिफात रखने वाले इंसान की गायत नहीं कर सकते। अब पहले वो जमाना तो आज खत्म हो गया है, अब कोई आपसे हाथ का बैत नहीं करवाएगा, लेकिन अजीला ने कहा कि आज वो कैफियत है इंसान अपने दस्तर किसी शय को रखे, अपनी बात को मनवाए, अपनी बात को लगवाए, तो ये बात सहन में रखनी चाहिए। मैंने कल की मजलिस में हिज्र बराती को कहा था, तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि अगर इंसान से कोई बात हो जाए, तो अब आज मैं वो वादे भी आपकी खिदमत में कर रहा हूं कि जो मैंने परसों की मजलिस में छोड़ दी थी बात, अजीला ने कहा मैंने अर्ज किया था कि तीन तरीके की मौतें होती है। सुनिए जो बातें अर्ज कर रहा हूं, खुदा करे कि जहन्नम में महफूज रह जाए और ऐसा ना हो कि जो वैसा देखने में आ रहा है। अली जाने के नाम देखिए तीन तरीके की मौत होती है, और मैंने एक हदी साहब के संदर्भ में जो मरकज तहजीब है सबसे नायाब हदीस है, तरबियत के हवाले से सबसे नायाब हदीस है, वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो इस बात को सुने। इसलिए अब्दुल कल अजीम बच्चा जो है वो अजीम की मानक होता है, उसको आप जैसे चाहे वैसे बोल दीजिए। अजीम का मतलब क्या है, अजीम यानी मट्टी जब वो होती है तो वहां जब वो बनाता है बर्तन, तो जिधर चाहे वो जिस अंदाज से हाथ रख देता है पता चला मट्टी उसी तरफ चलने लगती है। तो यही वालिदैन का मामला है, पैदा करना का मामला नहीं है, तवज्जो दीजिएगा। इसलिए कामयाबी ये है कि पैदा करने के बाद उनकी तरबियत ही है, और वही तरबियत जो है वही इंसान की जो है वो अहमियत को आगे बढ़ाती है कि तरबियत सबसे बड़ी चीज है। और अल्लाह बाप तरबियत की सबसे अहम हदीस में आपने जो पेश कर रहा हूं, रसूल फरमाते हैं कि देखो जब दुनिया में तुम्हारा बच्चा आए, अगर माँ बहन तक या रास्ता से तो वही हो सकते हैं, जो वाले हैं जो आप हैं वो भी हदीस को गौर कर सकते। तो हदीस का रसूल फरमाया, और मैंने कहा कि तरबियत औलाद की एक मरकजी हदीस है कि जिसके ऊपर सारी पैसे छिड़ती है। रसूल फरमाते हैं जब अपने बच्चों की तरबियत करो तो विलादत से लेकर 7 साल तक वो सरदार है, वो बादशाह है। क्या मतलब, यानी 7 साल की उम्र तक अगर बच्चा शरारत कर रहा है तो आप उसको डांट नहीं सकते, डांट
साधना गलत है, आप उसको समझा सकते हैं, आप उसको बता सकते हैं। क्या बता रहे हैं प्रभु कि 7 साल तक वो बादशाह है, बादशाह कैसे कहा जाता है, जो कहे वो माना जाता है, और अगर कोई बात समझ के खिलाफ कही भी जाती है समझाने के लिए तो बड़ी अदब और तहजीब के साथ कहा जाता है, नहीं हुजूर आप इसको ऐसा नहीं ऐसा कर लीजिए, हुजूर शायद आप ये सही जो है महसूस नहीं कर पा रहे, आप इसको ऐसा कर लीजिए। तो इसी तरह अगर बच्चा हस्य भूले तो आप उसको समझाइए, इसलिए कि अभी उसकी आंखें पुख्ता नहीं है, अभी बच्चा जो काम कर रहा है हो सकता है अभी हदीस मुकम्मल नहीं हुई है, 3 हिस्से रसूल ने बताए हैं, लेकिन मैं इसकी तौसी कर रहा हूं कि यह मुमकिन है, क्योंकि बच्चे की फितरत है शरारत, ये ऐसे मुमकिन है कि बच्चा शरारत में हद से आगे बढ़ जाए और वो इतना हद से आगे बढ़ जाए कि बाप की तौहीन का सबब बन जाए या घराने की तौहीन का सबब बन जाए या खानदान और बस्ती की तौहीन का सबब बन जाए। ऐसा होता है नहीं होता है, बच्चा किसी के घर में गुजार कर रहा है, किसी को कुछ कह दिया है तो बच्चा है क्योंकि तो आप अभी पुख्ता नहीं है, लेकिन इस्लाम ये चाहता है तो लेकिन एक पढ़ा लिखा कर एक बाप है और वो ये बच्चा अपने बाप से ये कहे कि पापा मैं खेलना चाहता हूं, तो एक समझदार पढ़ा लिखा वालिदैन जो है वो उसको खेलने से रोक नहीं सकते, कहेंगे बेटा खेलिए मगर हमारी निगाहों के सामने खेलिए, क्यों हमारी निगाहों के सामने का, इसलिए हमारी निगाहों के सामने कि अगर हमारी निगाहें रहेगी तो हरकतें कंट्रोल में रहेगी, हरकतें कंट्रोल में रहेगी, जहां नेटवर्क से बाहर गया वहां हो सकता है हमारी को ही नजर बन जाए, तो लिहाजा अच्छे वाले हैं बच्चे को खेलने से नहीं रोक सकते क्योंकि वो उसकी फितरत में शरारत है वो उसकी, और अगर किसी बच्चे में नहीं है तो अगर पता चला कि बच्चे में हरकत ही नहीं है, ना वो हंस रहा है ना वो बोल रहा है ना वो हरकत, तो वालिदैन परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं क्या हो गया, बस बैठे रहता है कहीं बोलता है ना कुछ हंसता है ना खेलता है, तो वालिदैन को टेंशन होती है, पता ही चला कि बच्चे में अगर शरारत की पाई जाए तो वालिदैन क्यों नहीं बोलते हैं कि सही है, और अगर सुस्त बैठ जाए जैसे बारहवीं बच्चे होते हैं ना करता है, तो पता ही चला कि अगर सुस्त बैठ जाए तो वालिदैन परेशान होते हैं, करता कोई तबीयत खराब तो नहीं है, कोई जहनी परेशानी तो नहीं है, तो बच्चे की फितरत है शरारत और रोक नहीं सकता, बच्चे की फितरत है शरारत, शरारत से आप रोक नहीं सकते, लेकिन हाँ उसको आप तरबियत दे सकते हैं, उसको आप समझा सकते हैं, उसको आप बता सकते हैं बेटा खेलो तो हमारी निगाहों के सामने खेलो, और बच्चे को भी यह असर रहती है क्योंकि बाबा देख रहे हैं वालिदा देख रही है, लिहाजा हरकत को कंट्रोल में रखने पर तरबियत लग जाएगी, तो पता ये चला, लेकिन मैं आपके सामने कैसे अर्ज करूं कि तमाम आलम इंसानियत शरीयत की नजर में एक बच्चे की हैसियत है, याद रखो कि जिंदगी का जब भी कोई कदम उठाना तो ये जहन में रहे कि गैब के पर्दे से कोई देख रहा है, यानी अना वांता बाबे हाजिर उम्मा, यानी मैं और तू इस उम्मत के बाप है, तो हमारा जो इमाम है वो हमें गैब के पर्दों से देख रहे हैं, तवज्जो कर रहे हैं, खुदा देख रहा है, लेबैल देख रहे हैं, हमारे आदाब जवारे इस पर गवाह हैं, तो लिहाजा ये पहली कुछ कैफियत है कि जब बच्चा शुरू से लेकर 7 साल तक आपको मारने का हक नहीं है, अगर आपने मारा है बच्चे को तो आप गुनाहगार हैं, अगर आप बच्चे को मारेंगे तो शरीर एक मार के आप गुनाहगार हैं 7 साल से पहले, फिर इमाम रसूल फरमाते 7 साल से लेकर 14 साल तक इस बच्चे की हैसियत ऐसी है जैसे अब बिल्कुल अपोजिट, अभी ये शुरू से 7 साल तक बादशाह सरदार था, अब ये 7 साल से 14 साल तक गुलाम की हैसियत रखता है, अब गुलाम की हैसियत रखता है तो उसकी जिम्मेदारी है, वालिदैन की जिम्मेदारी है कि उसको बताए ये मदद है, और अगर कोई ऐसी वैसी हरकत करे तो उस पर साजिश करनी चाहिए, डांटना चाहिए गलत है, ये अंदाज गलत है, ये सलीका गलत है, ये शब्द गलत है, तो लिहाजा बच्चे की तरबियत का यही, इसलिए कि अभी बच्चे की आदत मुकम्मल नहीं है लेकिन बच्चे को तमीज आ चुकी है,
वो सही और गलत में फैसला कर सकता है, अच्छे और बुरे को समझ सकता है, लेकिन यदि जब 7 साल से लेकर 21 साल तक पहुंचे तो अब रसूल फरमाते हैं ना ये गुलाम रहा ना ये सरदार रहा, इसलिए कि सरदारी का जमाना गुजर चुका है, गुलामी का जमाना, तरबियत का जमाना गुजर चुका है, अब ये 14 साल से 21 साल तक ये वजीर की हैसियत रखता है। और वजीर का काम होता है कि बादशाह को अच्छे मशवरे दे। तो अब इस नौजवान की जिम्मेदारी है कि अपने बाप को अच्छी मशवरे दे, अपने घर वालों को बेहतरीन मशवरे दे। और अल्लाह ग्रामी क्यों अब वो मशवरे क्यों वो क्यों मशवरे बेहतर दे सकता है, और वालिदैन को चाहिए कि अपने नौजवानों से मशवरे ले, क्यों क्योंकि वो इस जमाने को अपनी आंखों से देख रहे हैं। यह मुमकिन है कि आज का नौजवान किसी बुजुर्ग से बेहतर बात बताए, क्यों इसलिए कि वो आज की टेक्नोलॉजी में जी रहा है, वो आज के जमाने में जी रहा है। तो लगेगा कि वो 5 मशवरे दे रहा है तो हो सकता है 2 मशवरे ऐसे दे जो वालिदैन के लिए बड़े कीमती हो, बड़े अच्छे हो। इसीलिए शरीयत ने कहा मशावर बिलाव, उनसे जो है मशवरा करना चाहिए। कुरान ने कहा तो अजीज आने के नामी ये सारी कैफियत है। बस एक आखिरी बात और आपके जबल पेश करके मैं बस जल्द जुमले और जबरदार तस्वीर गाथा भी उपलब्ध नहीं करता, इसलिए क्या दायर मुख्तसर से अखबार में और टाइम भी काफी हो चुका है, तो मुख्तसर से अखबार में उससे रह नहीं मिलती, लेकिन कम से कम वक्त जो है वो है ऐसा कि ज्यादा मुझे आपकी जरूरत नहीं। अब तीसरी बात है बात और आपके संदर्भ में कर, तो मैंने जो किया था कि वो बात मुकम्मल हो जाए कि मौत 3 तरीके की होती है। एक सलावत आप पढ़ लीजिए, सबसे
काम नहीं उनमें सबसे असाधी वाली अल्लाह ने जैसे जिस्म की तीन गिजाओं का एहतमाम किया इसी तरीके से रूह की गिजा तौहीद रूह की गिजा रिसालत रूह की गिजा इमामत ये तीन गिजाएं हैं जिस तरीके से पानी असाधी है इसी तरह विलायत असाधी है चाहे वो विलायत खुदा हो चाहे वो विलायत रसूल हो चाहे वो विलायत इमामत हो जो पूरी
है डॉक्टर अपराध की है, वहीं पर रूह की बीमारी आता है तकब्बुर, रूह की बीमारी, रूह की बीमारी, रूह की बीमारी, शिर रूह की बीमारी, रूह की बीमारी। तो ये सारी रूह की बीमारियां है, लेकिन एक असासी वक्त है दुनिया वाले बीमारी की दवा उस वक्त देते हैं जब बीमारी पैदा होती है तो तहकीक करते हैं। बहुत अच्छी बात है, दुनिया वाले जब बीमारी पैदा हो जाती है जिसम की तो डॉक्टर्स को तहकीक करते हैं कि भाई इसके लिए कौन सी दवा दी जाए। खुदा का शुक्र अदा कीजिए कि उसने जितनी भी रूहों की बीमारी है वो पैदा हो या ना हो उसका इलाज पहले कर दिया। सबका इलाज मौजूद है, ये अलग बात है। अब इंसान कोई दवा ना खाए तो जिसम की भी बीमारी दूर नहीं, दूसरे की रूहों की कैसे हो जाती है। लेकिन बीमारी का हल मौजूद है, दवा मौजूद है। अच्छा तो जब इंसान बीमार होता है तो किसके पास जाता है? भाई डॉक्टर के पास जाता है। जब इंसान को जिस्मानी बीमारी होती है तो इंसान डॉक्टर के पास जाता है। इसी तरह जब रूहानी बीमारी होती है तो कहां जाता है? तब किसी रूहानी मौलवी के पास जाता है और कहता है मेरा, हम तो जाते हैं लोगों को देखते हैं ना, पता नहीं हमारा बच्चा इतना अच्छा खासा पढ़ता था, पढ़ना ही छोड़ दीजिए, बड़े बड़े गलत कामों की तरफ जा रहे हैं, पढ़ाने की ताजिश कर दीजिए, कोई दुआ बता दीजिए। मैंने कहा था ताजिश और दुआ से पहले इसकी तरबियत सही कर दीजिए, तो वो बीमार ही नहीं होती। इसलिए कि तू जब बीमार हो जाए तो फिर बड़ा मुश्किल है। जैसे अब देखिए, जैसे जिस्म की बीमारी होती है तो कुछ बीमारियां ऐसी होती है जो सही हो जाती है और कुछ बीमारियां ऐसी होती है जो डॉक्टर हाथ पैर कर देता है, ना बिल्कुल लाइलाज, अब मेरे कंट्रोल से बाहर है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि गांव का डॉक्टर भी मसले को हल कर देता है, कभी इंसान गांव का डॉक्टर नहीं तो शहर में जाना पड़ता है, शहर में नहीं तो कैपिटल राजधानी में जाना पड़ता है। और पता चला कभी कभी जो है वो हिंदुस्तान की जो है स्टर न फकत यहाँ की राजधानी और लोग तो ना जाने कहां कहां अमरीका कनाडा कहां कहां इलाज कर रहे हैं। क्यों? कहा जितनी बीमारी डेंजर होती जाती है वैसे वैसे डॉक्टर की जरूरत पड़ती जाती है। और एक कैफियत ये आती है कि बीमारी अगर इस हद तक पहुंच जाए तो कहां पर भी क्यों ये हमारे लिए आता है जिसमें यही कैफियत रूह के साथ है। रूह की बीमारी कभी ऐसी होती है छोटी मोटी हुई तो अच्छे वाले कहते हैं सही कर दी, कभी ऐसी वैसी हुई तो किसी उस्ताद पे सही कर दी, कभी ऐसी वैसी हुई तो किसी बुजुर्ग पे सही कर दी। जब बीमारियां पैदा होती है मुंह में, लेकिन कभी कभी ऐसी होती है कि किसी आलिम अदीब के पास जाना पड़ता है। अशांत पता चला आलिम अदीब के पास नहीं है तो फिर पता चला किसी और बड़े आलिम के पास, बड़े आलिम के पास जाया जाता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि मर्दे के पास जाया जाता है, और कभी ऐसा होता है कि पूरी सीरत आइम्मा भरी हुई है कि लोग ले लेके आते थे। जरा आप इसकी, ये बहुत बीमार है, क्या मतलब? तो बीमारी का मतलब यह है, ये कुफ्र बीमारी नहीं है, ये शिर्क बीमारी नहीं है, ये झूठ एक बीमारी नहीं है, ये गुरूर एक बीमारी नहीं है, ये तकब्बुर एक बीमारी, ये सारी बीमारियां तो अहले बैत बताया करते थे। लेकिन जहां कैफियत किस डॉक्टर की है, जिस्मानी डॉक्टर की, कि एक वक्त मर्ज वो आता है तो ऐसा नहीं है कि उसके इख्तियार से बात बाहर आ गई। क्यों? कहा इसलिए कि मर्ज के अंदर वो कैफियत आ गई कि अब लायक नहीं सुना। यही कैफियत रूहानी बीमारी की है। अजीजाने गिरामी, जब इंसान मंजिले इत्तेदाद तक आ जाता है तो इस्लाम उसे मुर्तद कहता है। जब रूह की बीमारी का इलाज हो जाती है तो फिर इमाम भी कह देते हैं ये मुर्तद हो गया है। मुर्तद का क्या मतलब? यानी दीन से फिर जाना। तो अब दीन से फिरने वाली कैफियत क्या होती है? कहा उसकी कैफियत ये होती है कि अब उसे कोई अच्छी बात अच्छी नहीं लगती, अब ना वो कोई जाना अच्छा ना कोई। तो ये कैफियत जब आती है तो जिस तरीके से आप देखिए, अब इसमें आखिरी जुमले मेरे हैं अधिकारी के नाम, अब जहां जिस्म ला इलाज हुआ वहां मौत सामने नजर आती है,
موت سامنے نظر آئی. اب اسی طریقے سے یہ روحانی یہ بھی اس کی روح مردہ ہے, یہ خون تو رہا ہے, لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ کچھ ایسے ہیں جو زندہ لاشیں ہیں, یہ چل رہا ہے پھر رہا ہے مگر زندہ نہ ہے. لیکن یہ انسان, اب مجھے آپ سے بتائیے, اگر یہ انسان کے اوپر مرض لاعلاج ہو گیا, روح قبض مسلم سے برداشت ہو گئی, تو اب انسان کی جسم والی موت واقع ہو گئی, پہلی موت. اب اگر موت واقع ہو گئی تو میں آپ سے یہ کہہ سکتا ہوں بھائی آپ کے والد یا آپ کے بھائی خدا کو سلامت رکھے, انہوں نے آپ کے والد نے آپ کو بچپن سے لے کر اتنا بڑا کیا, پتا تو ٹھیک ہے آپ نہیں مر لے ہیں, بچپن سے لے کر اتنا بڑا کیا, وہ آخری باتیں ہیں بچپن سے لے کر اتنا بڑا کیا. مجھے انسان سے بتائیے کہ جب جسم کی موت ہوتی ہے مر جاتا ہے تو کوئی انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی مجھے اتنا تو بتائیے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی انسان کی موت ہو جاتی ہے تو اس کو کیا کرتے ہیں, فوراً دفن کرتے ہیں. تو باپ یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے تمہیں بچپنے سے اتنا بڑا کر دیا, میری موت کیا ہو گئی جسم کی, تو مجھے فوراً دفن کرنے لگے. بھائی کیوں دفن کر رہے ہو, اپنے پاس بھی تو رکھ سکتے ہو, ایک ساتھ تو آپ اپنے پاس رکھو. ارے جس نے تمہیں پیدا کیا, جس نے تمہیں بھگوان چڑھایا, جس نے تمہیں تربیت دی, اگر اس کی جسم کی موت ہو گئی تو آپ اس کو فوراً جو ہے زمین کے حوالے کر رہے ہیں, دو چار سال اپنے پاس رکھو, کہا مارا بات یہ نہیں ہے, ایسا پھر کیا بات ہے, کہا بات یہ ہے کہ کیونکہ یہ مردہ ہو چکے ہیں, مردے کا زندوں میں رہنا صحیح نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہا اس لیے کہ اگر مردہ زندوں میں رہے گا تو زندہ کے لیے بھی صحیح نہیں ہے, مردے کے لیے بھی صحیح نہیں ہے. میں کہا وہ کیسے, کہا کیونکہ اگر مردے کو زندہ میں رکھا جائے تو اس سے میت کی توہین ہوگی, میت کی توہین مردے کی توہین ہے, اور زندے کی توہین اور زندے کے لیے پریشانی کا سبب یہ ہوگا کہ اگر یہ جسم یہاں رہے گا تو ایک وقت وہ آگا کہ سڑنے لگے گا, سڑنے لگے گا تو بیماریاں پھیلنے لگے گی, تو نہ یہ خود ان کے لیے صحیح ہے کہ یہاں رہے اور نہ زندوں کے لیے صحیح ہے کہ زندوں رہے. تو پتا یہ چلا کہ اگر کسی کی جسمانی موت ہو جائے تو اس کا زندوں میں رہنا صحیح نہیں. تو قرآن و اہل بیت نے یہی کہا ہے کہ اگر کسی کی روح مردہ ہو جائے تو پھر اس کا بھی زندوں میں رہنا صحیح نہیں. اور یہ وجہ ہے کہ حکومت اسلامیہ میں مرتد تھی جو ہے وہ سزا قتل ہے بس عزیزو. اور تیسری موت وہ ہے جو معاشرے کی موت ہوتی ہے, معاشرے کی موت. اور یہ معاشرے کی موت کب ہوتی ہے, تو جسم کی موت کب ہوتی ہے, جب روح نکل جائے. روح کی موت کب ہوتی ہے, جب ذکر الہی سے خالی ہو. اور معاشرے کی موت, سوسائٹی کی موت کب ہوتی ہے, جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ختم ہو جائے. جب کیفیت یہ آ جاتی ہے نا, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ختم ہو جاتا ہے, اب کیفیت یہ ہو گئی کہ چھوٹا نوجوان, رمضان کا مہینہ ہے, سگریٹ پیتا نکل رہا ہے, کوئی بزرگ یہ کہنے والا نہیں کہ یہ غلط ہے. نماز کا وقت ہو رہا ہے, لوگ کرکٹ کھیل رہے ہیں, کوئی یہ کہنے والا نہیں ہے کہ احترام نماز کیجیے وغیرہ وغیرہ یہ ساری چیزیں. تو پتا یہ چلا جب کوئی کسی کو کچھ نہ کہے, اچھائیوں کی طرف دعوت نہ دے, برائیوں سے نہ روکے, تو اسلام کہتا ہے کہ یہ معاشرے کی موت ہے, یہ سوسائٹی کی موت ہے, اور یہ موت سب سے خطرناک موت ہے. اس لیے کہ یہ وہ موت تھی کہ جو اثر امام حسین پہ ہو چکی تھی, امام حسین کے زمانے میں یہ موت ہو چکی تھی. اسی وجہ سے امام حسین جب مدینے سے نکلے ہیں تو محمد حنفیہ کو جو خط لکھا ہے اس میں یہ جملے آپ نے ارشاد فرمائے ہیں, انی لا اقبل اشرف ولا اکرم ولا اسلم ولا خالقا. میں اس لیے نہیں نکلنا ہوں کہ مجھے سرکشی کرنی ہے, میں اس لیے نہیں نکلنا ہوں کہ مجھے حکومت چاہیے, میں اس لیے نہیں نکلنا ہوں کہ مجھے ظلم کرنا ہے, میں اس لیے نہیں نکلنا ہوں کہ مجھے فساد کرنا ہے. انما ارشد لطلب اسلام کی امت دیتی, میں چاہتا ہوں کہ اپنے نانا کے امت کی اصلاح کروں. کیسے, اولی کو ان امر بالمعروف
نماز پڑھنے والے
पेश करती है।
Thank you.